हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अनस टेक्निकल गुरु चैनल में। आज हम आपको बताएंगे डीटीएच सेटअप बॉक्स में जो मदरबोर्ड होता है उसमें साउंड क्यों नहीं आ रहा है। फ्रेंड्स, ये मेरे पास बनने आया था पर इसमें दोनों में सिग्नल 0 बता रहा था, तो मैंने इसका कार्ड भी चेंज कर दिया फ्रेंड्स। पर भी आप देखिए इसमें साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है फ्रेंड्स। मैंने इसके पूरे वोल्टेज चेक कर लिया और ये मैंने नया मदरबोर्ड लगाया है। इसमें जो इसकी साउंड आईसी है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये साउंड आईसी 4558। मैं आपको जूम करके बता देता हूँ। ये साउंड आईसी 4558 ये भी सही है फ्रेंड्स, पर भी इसमें साउंड नहीं आ रहा है। अब हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। 1 मिनट। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसके सप्लाई की वोल्टेज चेक कर लेते हैं। ये हमारा बनना चाहिए 3.5 वोल्ट। देखिए फ्रेंड्स 3.1 वोल्ट बन रहा है। और ये 5 वोल्ट की सप्लाई ये भी बन रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 15-20 वोल्ट ये भी ठीक है। ये साउंड आईसी के लिए जो फ्रेंड्स ये वोल्टेज जाता है, ये जाता है 15-16 वोल्ट। देखिए फ्रेंड्स, ये वोल्टेज नहीं बन रहा है, इसलिए हमारी साउंड आईसी वर्क नहीं कर रही है। अब हम इसकी पावर सप्लाई बदल के देखेंगे, ठीक है। हम इसको ऑफ़ कर देते हैं। पावर सप्लाई बदलने पे हमारा साउंड आ जाएगा, क्योंकि साउंड आईसी को वोल्टेज नहीं जा रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने एक दूसरी सप्लाई लगा दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें वोल्टेज प्रॉपर बन रहा होगा। ये देखिए 3.3 वोल्ट। देखिए फ्रेंड्स, साउंड भी आ गया है। પોષણ મેળવવાની પદ્ધતિ કઈ છે આને મુખ્યત્વે આપણે આધાર બનાવવામાં આવેલો છે મિત્રો અહીં તમે જુઓ કે સર્વપ્રથમ કીધું કે સજીવોને બે જ ભાગમાં આવે છે, પ્રાણી અને વનસ્પતિ, પણ એમાં આપણે ફક્ત કેટલા મુદ્દા ધ્યાનમાં લીધેલા? એક તો એની પોષણ પદ્ધતિને। तो फ्रेंड्स, ये पावर सप्लाई में हमारी जो रिसीवर की सप्लाई होती है, इस सप्लाई में वोल्टेज नहीं बन रहे थे। इस कारण से ये साउंड आईसी वर्क नहीं कर रही थी, इसलिए हमारा साउंड नहीं बन रहा था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। देखिए फ्रेंड्स।